कॾा गाड़ो घोट कॾा मड़ मुकाम में वारी संदो कोट अॾे अॾींदे केतिरो। चेक करें भाई, ठीक है। 2800 ग्राम मोरा, ठीक है। 2800 ग्राम ही वज़न है, करवा के आया हूँ भाई। अब जो मैंने शायरी जो बोली थी ना, वो बिटाई सरकार की शायरी है, उसका क्या मतलब है वो भी लास्ट में बताता हूँ। 2800 ग्राम मोरा, 2800 ग्राम ही वज़न है, मजबूत गंड जोड़ वगैरह है, 80 से 82-83% तक जोड़ बंदे नीचे वाले। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लो कि कितने जोड़ इसके बंद होंगे, ठीक है। बाकी माशाल्लाह बहुत मजबूत है, लेकिन 2800 ग्राम मोरा, 2800 ग्राम वज़न है, फिर भी हाथ में उठाओ तो थोड़ी ऐसे कमी महसूस होती है कि अभी भी इसमें जान बनानी चाहिए। तो आप इसको थोड़ा और भारी करके 2900 ग्राम तक लड़ा सकते हो, ठीक है। हर चीज़ में परफेक्ट और पूरा माशाल्लाह फुल रेडी। अब जो बिटाई सरकार वाली शायरी है ना, उसका मतलब ये है कि भाई ये जो आप अभी तो इतने मतलब कड़ा गाढ़ो घोट का मतलब है कभी आप नौजवान हो, घोट बने हुए हो, कभी तो आपका जो लाश है वो मुकाम में पड़ा हुआ होगा। तो ये जो ज़िंदगी खेल तमाशा है, ये एक रेत के बराबर भी नहीं है, उसका ढेर है। तो उससे अपनी क्या ज़िंदगी बना बना के बनाओगे, वो मतलब काम की बनेगी ही नहीं। तो ये मैं इस वजह से बता रहा हूँ कि एक भाई ने शिकायत की लास्ट टाइम कि भाई उतना वज़न नहीं है, उतना हिसाब किताब नहीं है आपने जो बताया। भाई अब आप खुद अंदाज़ा लगा लो, चीज़ आपके सामने है, पूरी डिटेल बता दी है मैंने। उसके बाद अगर इससे थोड़ी कमी पेशी निकले तो मैं भाई आपको जुर्माना भर के दूँगा, क्योंकि ये आप खुद सोचो भाई, हक लाल की रोज़ी है, इसमें वो झूठ बोलने वाला काम होता तो मैं इस तरह कभी ना बताता। लोग पता नहीं क्या क्या बताते हैं, पता नहीं क्या क्या वो ड्रिल करके जो पंख हैं वो पीछे भाई हेयर जो है ना, आप समझ जाओ बस क्या बोलूँ। बाकी ये सिंध पंजाब का क्रास है, डिटेल आपको बता दी है, ठीक है। अब इसकी नलियों का शौक़ करें। कील बहुत नीचे है इसके, बहुत नीचे, ठीक है। ये देखो कितने नीचे हैं, 1.5 साल से प्लस एज है इसकी। छोटी सी नलियाँ हैं, खुश्क टाइप नलियाँ हैं, इतनी खुश्क नहीं है क्योंकि सिंध पंजाब का क्रास है, पंजाब पूरा नहीं है कि पूरी खुश्क नलियाँ हो। तालें भी कुछ इसकी टूटी हुई हैं, तालें बड़ी बड़ी थी वो अंदर से टूटी हुई हैं। बाकी ये है पल्ला कंप्लीट है, मतलब अभी भी ये लड़ सकता है, कुरीज से तैयार है, देखें ये, ठीक है। अब इसकी नोक देखो, ज़बरदस्त प्यारी आँख है, छोटी सी आँख, गिरे और ज़बरदस्त नोक, मजबूत गला, छोटा गला, मजबूत गंड जोड़, लाल पर पीला, सिंध पंजाब का क्रास भाई, ठीक है। ये देखो ज़बरदस्त माशाल्लाह।